ओशो कहते हैं कि सबसे बड़ी भूल जो मनुष्य करता है वह यह है कि वह खुद को भूल जाता है। वह दूसरों की पूजा करता है, दूसरों को महान मानता है और अपने भीतर छिपी हुई शक्ति को नजरअंदाज कर देता है। जब तक तुम खुद को नहीं पहचानोगे तब तक तुम्हारा जीवन अधूरा रहेगा। तुम मंदिर जाते हो, मूर्तियों के सामने झुकते हो, लेकिन कभी अपने भीतर नहीं झांकते। ओशो कहते हैं कि असली मंदिर तुम्हारा अपना अस्तित्व है। अगर तुमने खुद को जान लिया तो तुम्हें कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मनुष्य हमेशा बाहर खोजता है क्योंकि उसे सिखाया गया है कि सत्य कहीं बाहर है, लेकिन ओशो कहते हैं कि सत्य तुम्हारे भीतर है। तुम्हारी आत्मा ही सबसे बड़ा देवता है। जब तुम खुद को समझने लगते हो, खुद से प्रेम करने लगते हो, तभी जीवन में असली परिवर्तन आता है। दूसरों की पूजा करना आसान है क्योंकि उसमें जिम्मेदारी नहीं है, लेकिन खुद की पूजा करना कठिन है क्योंकि उसमें तुम्हें खुद को स्वीकार करना पड़ता है। ओशो कहते हैं कि खुद की पूजा का मतलब अहंकार नहीं है। यह समझना जरूरी है कि अहंकार और आत्मसम्मान में बहुत फर्क है। अहंकार कहता है मैं सबसे बड़ा हूं, लेकिन आत्मसम्मान कहता है मैं भी उतना ही मूल्यवान हूं जितना कोई और। जब तुम खुद को स्वीकार करते हो अपनी कमियों और खूबियों के साथ, तब तुम सच्चे अर्थों में खुद की पूजा करते हो। समाज ने तुम्हें सिखाया है कि खुद को छोटा समझो, दूसरों के सामने झुको, लेकिन ओशो कहते हैं कि यह सब झूठ है। अगर तुम खुद को नहीं मानोगे तो कोई और भी तुम्हें नहीं मानेगा। खुद की पूजा का मतलब है खुद का सम्मान करना, खुद को समझना और खुद को प्यार देना। जब तुम खुद से प्रेम करते हो तो तुम्हारे अंदर से डर खत्म होने लगता है। तुम दूसरों की राय से मुक्त हो जाते हो। तुम्हें फर्क नहीं पड़ता कि लोग क्या कहेंगे, क्योंकि तुम जानते हो कि तुम कौन हो। ओशो कहते हैं कि यही स्वतंत्रता है। जो व्यक्ति खुद को नहीं जानता वह हमेशा दूसरों पर निर्भर रहता है। वह हमेशा मान्यता खोजता है। वह चाहता है कि लोग उसे सराहें, लेकिन जो व्यक्ति खुद को जान लेता है उसे किसी की जरूरत नहीं होती। वह अपने भीतर ही पूर्ण होता है। खुद की पूजा करने का पहला कदम है जागरूकता। तुम्हें खुद को देखना होगा बिना किसी निर्णय के। तुम जैसे हो वैसे ही खुद को स्वीकार करो। तुम्हारी भावनाएं, तुम्हारे विचार, तुम्हारी इच्छाएं, सबको समझो। ओशो कहते हैं कि जब तुम खुद को बिना शर्त स्वीकार करते हो तब एक गहरी शांति पैदा होती है। यह शांति ही तुम्हारी असली ताकत है। यही तुम्हें जीवन में आगे बढ़ने की शक्ति देती है। दूसरा कदम है खुद से प्रेम करना। अक्सर लोग खुद से नफरत करते हैं। वे अपनी गलतियों को लेकर खुद को दोष देते हैं, लेकिन ओशो कहते हैं कि यह सब छोड़ दो। तुम इंसान हो, गलतियां होना स्वाभाविक है। जब तुम खुद को माफ करना सीखते हो तभी तुम दूसरों को भी माफ कर पाते हो। खुद से प्रेम करना सबसे बड़ा ध्यान है। जब तुम खुद को प्यार देते हो तो तुम्हारे भीतर से सकारात्मक ऊर्जा निकलती है। तीसरा कदम है खुद पर भरोसा करना। ओशो कहते हैं कि तुम्हारे भीतर एक गहरी बुद्धि है। अगर तुम उसे सुनो तो वह तुम्हें सही रास्ता दिखाएगी, लेकिन तुम दूसरों की आवाज में इतने खो जाते हो कि अपनी आवाज को सुन ही नहीं पाते। जब तुम खुद पर विश्वास करते हो तो तुम्हारे फैसले मजबूत हो जाते हैं। तुम्हें डर नहीं लगता, तुम जीवन को पूरी तरह जीने लगते हो। खुद की पूजा करने का मतलब है अपने जीवन की जिम्मेदारी लेना। तुम जो हो उसके लिए किसी और को दोष मत दो। जो कुछ भी तुम्हारे जीवन में हो रहा है वह तुम्हारे ही चुनावों का परिणाम है। ओशो कहते हैं कि जब तुम जिम्मेदारी लेते हो तब तुम्हारे भीतर शक्ति आती है। तुम पीड़ित नहीं रहते बल्कि निर्माता बन जाते हो। जब तुम खुद की पूजा करते हो तो तुम्हारे रिश्ते भी बदल जाते हैं। तुम दूसरों से उम्मीद करना छोड़ देते हो। तुम्हारा प्रेम शुद्ध हो जाता है। तुम किसी से कुछ पाने के लिए प्रेम नहीं करते। ओशो कहते हैं कि सच्चा प्रेम तभी संभव है जब तुम पहले खुद से प्रेम करते हो। अगर तुम खुद से खाली हो तो तुम दूसरों को भी खाली ही दोगे। खुद की पूजा का अर्थ है अपने भीतर की आवाज को सुनना। तुम्हारा दिल हमेशा सही दिशा बताता है, लेकिन दिमाग डर पैदा करता है। ओशो कहते हैं कि अगर तुम्हें सच में जीना है तो दिल की सुनो। दिमाग सिर्फ गणना करता है, लेकिन दिल जीवन को महसूस करता है। अंत में ओशो कहते हैं कि तुम ही भगवान हो। तुम्हारे भीतर ही सब कुछ है। तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है, बस खुद को पहचानो। जब तुम खुद की पूजा करते हो तो तुम्हारा जीवन एक उत्सव बन जाता है।
तुम हर पल को पूरी तरह जीते हो। तुम्हारे भीतर आनंद भर जाता है। यही ओशो का संदेश है। खुद को जानो, खुद को स्वीकार करो और खुद की पूजा करो, क्योंकि तुमसे बड़ा कोई मंदिर नहीं है और तुमसे बड़ा कोई देवता नहीं है।